नमस्कार दोस्तों, मैं तुहाडा दोस्त मनु मोड़। दोस्तों, करंट अफेयर विच स्पोर्ट्स रिलेटड 2 या 3 नंबरां दे क्वेश्चन तुहानूं हर एग्जाम विच पंजाब दे हर एग्जाम विच जरूर देखण नूं मिलणगे। ते आपां स्पोर्ट्स रिलेटड जिन्ने भी टॉपिक बणदे ने ते उहनां टॉपिकां विचों जिन्ने भी क्वेश्चन बणदे ने उह सारे कवर करन दी कोशिश करांगे। ते अज्ज दी वीडियो विच आपां सब तों फेमस जिहड़ा अज्ज दे टाइम ते करंट अफेयर रिलेटड क्वेश्चन बण सकदे ने एग्जाम विच ਉਹ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲਾਂ ਹੀ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਰਹੀ ਹੈ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਦੀ ਨਿਊਜ਼। ਮਤਲਬ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਓਲੰਪਿਕਸ 2020 ਜਾਂ ਓਲੰਪਿਕਸ 2021 ਕਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈਆਂ ਅਤੇ ਕਦੋਂ ਸਮਾਪਤ ਹੋਈਆਂ। ਤਾਂ 23 ਜੁਲਾਈ 2021 ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਐਂਡ 8 ਅਗਸਤ 2021 ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ 2020 ਜਾਂ 2021 ਕਿੱਥੇ ਕਰਵਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ, ਤਾਂ ਟੋਕੀਓ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਦਾ ਮੋਟੋ ਕੀ ਸੀ? ਮੋਟੋ ਮੀਨਸ ਟੈਗਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਐਡ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਟੀਵੀ 'ਤੇ, ਇੱਕ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਫਿਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਸਰਫ ਦੀ ਐਡ ਹੈ, ਉਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਟੋ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ ਫਿਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ। ਤਰ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਟੋ ਸੀ ਉਹ ਯੂਨਾਈਟਡ ਬਾਏ ਇਮੋਸ਼ਨ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮੋਟੋ ਸੀ ਜਾਂ ਟੈਗਲਾਈਨ ਸੀ। ਅਤੇ ਨੈਕਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮ ਦਾ ਮੈਸਕੋਟ ਕੀ ਸੀ? ਮੈਸਕੋਟ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਘੜੀ ਡਿਟਰਜੈਂਟ ਹੈ, ਸਰਫ ਹੈ ਘੜੀ ਦਾ, ਉਸ 'ਤੇ ਘੜੀ ਛੱਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਸਕੋਟ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਵੰਕਰ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਲੋਗੋ ਹੈ, ਮੈਸਕੋਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਲੋਗੋ ਹੁੰਦਾ। ਤਾਂ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ 2021 ਦਾ ਲੋਗੋ ਕੀ ਸੀ? ਮੈਰੀਟੋਵਾ, ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਯਾਰ ਕਾਰਟੂਨ ਜਾਂ ਟੈਡੀ ਬੀਅਰ ਵਰਗਾ ਕੁਛ ਕੰਨ ਜੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਮੈਰੀਟੋਵਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੁਸ਼ਚਨ ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਓਲੰਪਿਕ 2021 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੇਮਸ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈਆਂ ਸੀ? ਤਾਂ ਰੀਓ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਓਲੰਪਿਕ 2021 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ 2024 ਵਿੱਚ ਓਲੰਪਿਕਸ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਗੇ? ਫਰਾਂਸ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਪੈਰਿਸ ਵਿੱਚ 2024 ਵਿੱਚ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਚਾਰਟ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਲਓ ਓਲੰਪਿਕ 2020 ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਸਾਲ ਗੇਮਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੇਮ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ 2016 ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ, ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ ਸੀ? ਰੀਓ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਹੁਣ 2021 ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੇਮ ਹੋਈ ਓਲੰਪਿਕ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਦੋਂ ਹੋਣਗੀਆਂ? 2024 ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਇਹ ਪੈਰਿਸ ਵਿੱਚ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਓਲੰਪਿਕ 2021 ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ 119 ਐਥਲੀਟਸ ਯਾਨੀ 19 ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੇ ਭਾਗ ਲਿੱਤਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਰਸਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਭਾਰਤੀ ਝੰਡਾ, ਮਤਲਬ ਹਰ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲੈ ਕੇ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਗੇਮਸ ਓਲੰਪਿਕ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦਾ ਮੈਰੀ ਕੋਮ ਅਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇੰਡੀਅਨ ਫਲੈਗ ਨੂੰ ਫਹਿਰਾਇਆ ਸੀ। ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕਾਫੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਓਲੰਪਿਕ 2021 ਦੀ ਓਪਨਿੰਗ ਸੈਰੇਮਨੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਝੰਡਾ ਕਿਸਨੇ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਤਾਂ ਮੈਰੀ ਕੋਮ ਅਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। ਮੈਰੀ ਕੋਮ ਜੋ ਇਹ ਫੀਮੇਲ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੋਕਸਿੰਗ ਖੇਡ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ। ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਜਾਂ ਸਪੋਰਟਸ ਫੀਮੇਲ ਦਾ ਨਾਮ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੇਮ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੈ। ਅਤੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੋ ਹੋਕੀ ਟੀਮ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕੈਪਟਨ ਨੇ। ਅਤੇ ਨੈਕਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮ ਦੀ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਟਾਈਮ, ਜਦੋਂ ਓਲੰਪਿਕ ਗੇਮਸ ਦਾ ਐਂਡ ਹੋ ਗਿਆ 8 ਅਗਸਤ ਨੂੰ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਝੰਡਾ ਲਹਿਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਫਲੈਗ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਬਜਰੰਗ ਪੂਨੀਆ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਅਨ ਫਲੈਗ ਲਹਿਰਾਇਆ ਸੀ। ਬਜਰੰਗ ਪੂਨੀਆ ਕੁਸ਼ਤੀ ਨਾਲ ਯਾਨੀ ਰੈਸਲਿੰਗ ਖੇਡ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ। ਐਂਡ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ PDF ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰਨ ਦਾ ਲਿੰਕ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਗਾ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਐਂਡ ਜੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਇਸ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰਨ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ID ਨੰਬਰ ਹੈ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ PDF ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ 1 ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ ਆਪਾਂ, ਅਤੇ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲ 2 ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਬਰਾਊਨ ਯਾਨੀ ਕਾਂਸੇ ਪਦਕ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 4 ਆਪਾਂ ਜਿੱਤੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਟੋਟਲ ਮੈਡਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ 7 ਮੈਡਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੇ ਜਿੱਤੇ ਸੀ। ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਚਨ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੇ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੇ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤੇ ਸੀ? 7। ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਕੁਸ਼ਚਨ ਇਹ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਕਿੰਨੇ ਜਿੱਤੇ ਸੀ? ਤਾਂ 1 ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਸਿਲਵਰ ਮੈਡਲ 2 ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ 1 ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ, ਇੱਕ ਖਿਡਾਰੀ ਆਪਣਾ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫੇਮਸ ਰਿਹਾ ਇਹ। ਤਾਂ ਇਸਨੇ ਕਿਹੜੀ ਗੇਮ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ? ਜੈਵਲਿਨ ਥਰੋ ਵਿੱਚ ਭਾਲਾ ਸੁੱਟਣ ਦੀ ਗੇਮ ਵਿੱਚ ਇਸਨੇ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ ਇੱਕ ਜੈਵਲਿਨ ਥਰੋਅਰ ਹੈ ਅਤੇ ਐਥਲੀਟਸ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ ਨੂੰ ਗੋਲਡਨ ਬੋਏ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਏਜ ਹੈ, ਉਮਰ ਹੈ ਉਹ 23 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਸੈਨਾ ਵਿੱਚ ਐਜ਼ ਏ ਨੈਬ ਸੂਬੇਦਾਰ ਦੀ ਪੋਸਟ 'ਤੇ ਤੈਨਾਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ ਪਾਣੀਪਤ ਹਰਿਆਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਨੀਰਜ ਚੋਪੜਾ ਨੇ
87.58 मीटर दूर भाला फेंक के गोल्ड जितया सी। ओलंपिक गेम्स विच भारत वालों गोल्ड जीतने वाला पहला खिडारी कौन बनया? नीरज चोपड़ा बनया। अज तक ओलंपिक विच भारत नूं कदे भी गोल्ड नहीं मिलिया सी, ते पहली बार ही नीरज चोपड़ा ने गोल्ड भारत नूं दवाया है। ते नीरज चोपड़ा नूं 2018 विच अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है। इस तों इलावा एग्जाम विच अवार्ड्स रिलेटेड भी क्वेश्चन तुहानूं देखण नूं मिल सकते हैं, जिवें कि ऐ पुछ लिया जांदा है कि अर्जुन पुरस्कार है जिहड़ा अर्जुन अवार्ड है उह किस क्षेत्र विच दित्ता जांदा है। तो याद रखियो अर्जुन पुरस्कार है जिहड़ा उह खेड दे क्षेत्र विच दित्ता जांदा है, अते ओस्कर अवार्ड है जिहड़ा उह मूवीज़ दे खेत्र विच दित्ता जांदा है जां म्यूजिक दे खेत्र विच दित्ता जांदा है। नीरज चोपड़ा तों बाद गल करिए मीराबाई चानू। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक विच भारत नूं सिल्वर मैडल जिताया सी। मीराबाई चानू वेटलिफ्टिंग गेम नाल संबंधित है, मतलब वो जिहड़ा भार जां चकदे हुंदे ने उपर फीमेल कैटेगरी विच, ते वेटलिफ्टिंग नाल संबंधित है। ते इस टोक्यो ओलंपिक विच सब तो पहला मैडल सिल्वर मैडल दे रूप विच मीराबाई चानू ने दवाया है। मतलब यह गेम जो स्टार्ट हुई सी तां मीराबाई चानू का मैच सी, तो उसने अपना सिल्वर मैडल जित लिया। इस तो बाद जिहड़े भी होर अगे आए, जिहड़े भी नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीते, इस तो बाद जीते गए ने। सब तो पहला मैडल से जिहड़ा मीराबाई चानू का सी ओह सिल्वर मैडल सी। मीराबाई चानू तो पहला 21 साल पहला ओलंपिक विच 2007 विच ब्राउन्ज मैडल जीता गया सी। मतलब भारत ने 21 सालों तो कोई मैडल ही नहीं जीता सी, 21 साल बाद मीराबाई चानू आई तो वेटलिफ्टिंग विच सिल्वर मैडल हासिल किया। इस तो बाद गल करिए मीरा ने क्लीन एंड जक राउंड 115 किलो भार चुकया, स्नैच राउंड 202 किलो का भार चुक के सिल्वर मैडल जितया। एंड ओलंपिक 2021 की गल करिए जी वेटलिफ्टिंग की प्रतियोगिता सी, उस गेम विच गोल्ड किसने जितया सी? वो चाइना की एक खिडारन सी हाउजी हाउज ने गोल्ड जितया सी। नाम भी पता नहीं किस तरह दे आ, हाउजी उइज इस तरह का नाम है, कोई फीमेल मतलब कि खिडारन है। तो इस तो बाद होर पॉइंट की गल करिए मीराबाई चानू कितों बिलोंग करती है? यह मणिपुर तो। एग्जाम में काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया, किसी भी खिडारी का नाम लिख देंगे ने तो पूछ लेंगे ने कि यह किहड़े शहर नाल या किहड़े स्टेट नाल रिलेटड है। 2018 मीराबाई नू पद्म श्री पुरस्कार मिले सी, ते 2018 ही प्रेजिडेंट द्वारा मेजर ध्यान चंद खेल रत्न अवार्ड भी दिता गया सी। मतलब 2018 दो अवार्ड मिले सी, पद्मश्री अवार्ड ते मेजर ध्यान चंद खेल रत्न अवार्ड। इस तो बाद गल करिए रवि कुमार दहिया का, यह पहलवान की गेम नाल रिलेटड है, मतलब रैसलर है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रवि कुमार दहिया किस गेम नाल संबंधित है? तो रवि कुमार ने ओलंपिक 2021 टोक्यो ओलंपिक विच भारत लई सिल्वर मैडल जितया सी। फाइनल मैच में रवि कुमार ने रूस के पहलवान जबेर युगेव तो फाइनल विच हार जाण करके सिल्वर मैडल तो ही संतुष्ट होना पाया। तो इस तो बाद गल करिए लवलीना बोरगोहेन, यह एक बॉक्सिंग की प्लेयर है, जिवें मैरीकॉम बॉक्सिंग की प्लेयर है उवें ही मुक्केबाज गेम नाल संबंधित है, और टोक्यो ओलंपिक विच इसने भी ब्राउन मैडल हासिल किया। लवलीना सैमीफाइनल विच तुर्की दी खिडारन बुसेनाज सुरेनेसी तो हार गई सी। 2020 लवलीना नूं अर्जुन अवार्ड भी दिता गया सी। इस तों इलावा होर मेन पॉइंट की गल करिए पी वी संधु काफ़ी फेमस खिडारन है, तो यह बैडमिंटन गेम नाल संबंधित है। टोक्यो ओलंपिक विच ब्राउन्ज मैडल जीता सी, हालांकि इस तो गोल्ड की उम्मीद की जा रही थी, पर कुछ रीज़न करके चलो अगले दी मतलब कि बद तैयारी होंगी है, बद परफेक्ट प्रैक्टिस होंगी है, तो अगला गोल्ड ले गया, तो पी वी संधु नूं ब्राउन्ज मैडल नाल ही संतुष्ट होना पाया। इस तो इलावा पी वी संधु नूं रियो ओलंपिक विच सिल्वर जीता सी। इस तो पहला की गल, यह मतलब जो रियो ओलंपिक्स होए सी रियो विच उदो सिल्वर जितया सी। 2013 पी वी संधु अर्जुन अवार्ड मिला सी, 2016 मेजर ध्यान चंद खेल रत्न अवार्ड मिला सी, 2015 पद्मश्री अवार्ड मिला सी, 2020 पद्म विभूषण अवार्ड मिला सी। इस तो बाद गल करिए बजरंग पूनिया की, बजरंग पूनिया फ्री स्टाइल रैसलर है, मतलब कुश्ती नाल संबंधित है। ये टोक्यो ओलंपिक 65 किलोग्राम के वर्ग में ब्राउन मैडल हासिल किया। बजरंग पूनिया हरियाणा तो बिलोंग करता है, 2015 इसमें अर्जुन अवार्ड मिलया, 2019 पद्मश्री अवार्ड मिलया, तो 2019 ही मेजर ध्यान अवार्ड मिला। मतलब 2019 दो अवार्ड मिले, पद्मश्री अवार्ड तो मेजर ध्यान चंद खेल रत्न अवार्ड। एंड इस तो बाद बारी आती है इंडियन हॉकी टीम की, तो इसने टोक्यो ओलंपिक 41 साल बाद ब्राउन्ज मैडल हासिल किया। मतलब 41 साल तो कोई मैडल ही नहीं जीता से इन्होंने,
अपनी इंडियन हॉकी टीम ने 41 सालों बाद ब्राउन मैडल हासिल किया है। इस तो पहला 1980 भारतीय हॉकी टीम ने गोल्ड जीतया सी। टोक्यो ओलंपिक विच भारतीय टीम ने जर्मनी की टीम नू 5-3 नाल हरा के फिर ब्राउन मैडल हासिल किया है। तो एग्जाम विच क्वेश्चन बन सकता है कि भारतीय टीम ने किहड़ी टीम नू हराया तो ब्राउन मैडल जीता, तो करके याद रखो जर्मनी की टीम ने 5-3 के औसत नाल। टोक्यो ओलंपिक विच बेल्जियम ने गोल्ड जीता। इंदर मतलब टोक्यो ओलंपिक के अंदर हाकी विच गोल्ड जीतने वाली किहड़ी कंट्री सी, वह बेल्जियम कंट्री सी, ते इंडिया नू ब्रोंज मिलिया सी। ते इंडियन हॉकी टीम के कप्तान का नाम मनप्रीत सिंह है, ते इंडियन हॉकी के कोच का नाम मतलब हॉकी टीम के कोच का नाम ग्रीन रीड है। ते इंडियन फीमेल हॉकी टीम टोक्यो ओलंपिक विच फोर्थ नंबर पर रही सी। एंड महिला भारतीय हॉकी टीम की जिहड़ी कप्तान है वह रानी रामपाल है। एंड इस तो बाद गल करिए अदिति अशोक की, न्यूज़ विच काफ़ी न्यूज़ मतलब कि अपने गोल्ड जितने वाला नीरज चोपड़े तो ज़्यादा अदिति अशोक की न्यूज़ मैं देखिया, क्योंकि यह प्रोफेसनल गोल्फ है, गोल्फर है, गोल्फ उद मतलब कि फॉरन कंट्री विच ज़्यादा फेमस गेम है, इस करके इसनों ज़्यादा न्यूज़ विच दिखाया गया ता जो मतलब कि व्यू उधर के व्यू उन्होंने मिल सके फॉरन के। तो अदिति अशोक गोल्फ गेम संबंधित एग्जाम में डेफिनेटली थोड़े तो इस रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो यह टोक्यो ओलंपिक वूमेन गोल्फ इवेंट में फोर्थ नंबर पर रही थी, काफ़ी बहादुरी वाली गल है, क्योंकि जे ये पहली बार टोक्यो ओलंपिक सिलेक्शन हुई से इन्हों की, तो जोड़े भी इन्हों के अगेंस्ट खिडारी से वह काफ़ी एक्सपीरियंस से काफ़ी फेमस खिडारी से। तो कहने की गल है भी हाँ जे इन्ना उन्हें एक्सपीरियंस खिडारियों के विचकार इसका नंबर फोर्थ नंबर पर आ गया तो काफ़ी बहादुरी वाली गल है। तो एक बार टोक्यो ओलंपिक 2020 इस चार्ट पर नज़र मार लो, जो कि फस्ट रहा है इस विच, फस्ट रैंक से अमेरिका का सी जिसने 39 गोल्ड जीते से, सिल्वर 41 जीते से, तो ब्राउन मैडल जोड़े वो 33 जीते से। सैकेंड नंबर पर चीन रही सी, तो गोल्ड इसने चीन ने 38 जीते से, चीन ने सिल्वर 32 जीते से, तो ब्राउनज। एंड थर्ड रैंक की गल करिए जापान का, थर्ड रैंक रहा है जिस विच इन्होंने गोल्ड जीते से वह 27 जीते से, सिल्वर जीते से 14 सिल्वर जीते से, ब्राउन मैडल जोड़े 17 मैडल जीते से। फोर्थ रैंक की गल करिए ब्रिटेन से जिसने गोल्ड 22 और सिल्वर 21 और ब्राउनज 22 मैडल जीते से। तो फिफ्थ नंबर की गल करिए अपना कि थोड़ा जहा अजीब जहा फील होंगे कि कितने मतलब कि अद च भी नहीं आप अपने इंडिया वाले है ना। तो गोल्ड की गल करिए इंडिया ने एक गोल्ड जितया, दो सिल्वर जितते है, चार जिहड़े आ वो ब्राउन मैडल जीते है। तो टोटल गल करिए जिहड़े मैडलों की गिणती दी, 7 टोटल गोल्ड मैडल इन्होंने, सॉरी टोटल मैडल जीते इन्होंने 7। तो सब तो ज़्यादा अमरीका दे कैलब ड्रेसल ने 5 गोल्ड हासिल किए ने, मतलब पूरे ओलंपिक गेम विच एक अमरीका का खिडारी है कैलब ड्रेसल ने 5 गोल्ड हासिल किए ने, सब तो ज़्यादा हासिल किए ने।